एक बात और कहना चाहूँगा कि इस लेखपाल भर्ती में कई सारी महिलाएं थीं जो ओएच कैटेगरी की थीं और सरकार उन्हें विकलांग नहीं मान रही है। महिलाओं को समाज में बराबरी दिलाने के लिए सरकार कई तरह की योजनाएं चला रही है। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ। मैं कहना चाहूँगा रोजगार के अवसर भी दिलवाइए उन्हें सर। एक लड़की को बहुत आवश्यकता होती है एक रोजगार की, हर लड़की को आवश्यकता होती है, और अगर वो विकलांग हो तो उसे नितांत आवश्यकता है सर। और एक लड़की को जब एक विकलांग लड़की को जब एक रोजगार मिलता है सर, तो वो अपने माँ बाप पर बोझ नहीं बन पाती है।